अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। आज हमारे पास रिपेयरिंग के लिए बैटरी आई है 11 प्लेट 100 एम्पेयर वाली। ये जोड़ी है, दो अदद ये यूपीएस में लगी हुई हैं। 24 वोल्ट का यूपीएस है। ये हम इसका पुराना एसिड निकाल रहे हैं, इनको कल्टी कर दिया हमने ताकि ये ओल्ड एसिड जो है वो निकल जाए। फिर हम इनको खोलेंगे, क्योंकि ये कस्टमर का कहना था कि मेरे ही बॉक्स में मुझे आप तैयार कर दें। वैसे हम बॉक्स चेंज भी कर देते हैं, लेकिन कस्टमर का ये कहना था कि मेरे वाला ही बॉक्स जो है आप वही निकालें, उसी में हमें ये बना के दे दें, दोबारा से रिपेयर कर दें। तो हम इसको खोल रहे हैं। ये देखिए, हम इसके पोल काट रहे हैं जहाँ पर टर्मिनल लगते हैं। ये हमने एक काट दिया, अब दूसरे वाला भी काट रहे हैं हम। अच्छा, इसमें ये है कि वैसे भी हम यूज़ में ही बैटरी ला के खोलते हैं, इसमें से लेड भी निकलता है और ठंडी प्लेट भी आती है। और जो इसमें से गर्म प्लेट गली हुई होती है, बिल्कुल मट्टी बन जाती है और गारा बन जाता है, तो वो फिर सेल होती है। उसी को जो है गर्म किया जाता है, पीसा जाता है, उसमें कुछ न्यू में केमिकल डाले जाते हैं तो गर्म प्लेट बनाई जाती है, पॉजिटिव वाली प्लेट बनती है। और नेगेटिव वाली प्लेट जो है वो सेकेंड हैंड ही होती है, इसलिए पॉजिटिव वाली प्लेट जो है वो न्यू में तैयार की जाती है। ये देखिए, हम इसको खोल रहे हैं। अब इसके पोल हमने दोनों काट दिए हैं छेनी और हथौड़े की मदद से। अब हम इसका टॉप कवर उतार रहे हैं। ये लड़का मेरे पास कारीगर है, ये काफ़ी टाइम से मेरे पास काम कर रहा है, तो ये इस वक्त मुकम्मल काम जानता है। ये पुरानी बैटरी को खोलना हो, न्यू बैटरी को बनाना हो, ये मेरे साथ ही काम कर रहा है, काफ़ी टाइम से है मेरे पास ये। तो ये बैटरी को खोल रहा है। अब असल में ये बैटरी छोटी है, 100 एम्पेयर की है, 11 प्लेट की है, इसमें वज़न कम है। जैसे ही हम ये छेनी और हथौड़े की मदद से खोलने की कोशिश कर रहे हैं तो ये बैटरी घूम जाती है, हिल जाती है, एक जगह पर रुक नहीं रही है। तो इसलिए वैसे इसके नीचे जो हमने ये दिया हुआ था पत्थर, ये इसलिए देते हैं कि ताकि जो एसिड है ना इसमें वो बाहर ना निकले, क्योंकि एसिड बाहर निकलेगा जब हम इसको खोलते हैं तो खोलते वक्त जो है ना चोट लगती है, फिर एसिड जो है ऊपर उठता है, इसके छींटे उठते हैं, वो आंखों में जाने का ख़तरा होता है। इस वजह से हम जो है इस तरह से करते हैं इसको। इसके नीचे जो है ना हल्का सा पत्थर लगा देते हैं ताकि ये साइड ऊपर रहे, एसिड ना निकले। ये दोनों साइडों से आहिस्ता आहिस्ता खोली जाएगी। कोई भी बैटरी है आप पुराने वाली खोल रहे हैं, आप ये एकदम एक ही साइड से बोलेंगे खुल जाएगी तो वो टूट जाएगी, उसका बॉक्स टूट जाएगा या टॉप कवर टूट जाएगा। इसलिए इसको प्यार से आराम से दोनों तरफ से आहिस्ता आहिस्ता खोला जाता है। ये देखिए, ये खोलने के बाद हम इसको हल्का सा दबाएंगे, जो इसके अंदर से जुड़े हुए हैं जो सेल होते हैं, अलग-अलग खाना होते हैं, वो फिर खुल जाएंगे। ये देखिए, ये खुल चुकी है, ये अलग-अलग हो चुकी है। अब ये टॉप कवर अलग हो चुका है। ये देखें, ये असल नेगेटिव वाली साइड जो है इसको प्यार से उठाना होता है, क्योंकि नेगेटिव वाली प्लेट जो है वो सेकंड हैंड होती है, यूज़ में होती है। पॉजिटिव वाली अगर नीचे से टूट भी जाएगी कोई मसला नहीं, क्योंकि वो न्यू में लगानी होती है। इसमें जो नेगेटिव वाली हैं वो वाली यूज़ में लगाई जाती हैं। ये हम इसके अंदर वाले टांकों को काट रहे हैं। ये देखें, इसके अंदर वाले टांके जो है वो कट कर रहे हैं हम। इसके जो नेगेटिव वाले सेल हैं वो मुकम्मल ठीक हैं, जो ग्रुप बने हुए हैं, इसमें कोई फॉल्ट नहीं है, क्योंकि ये बैटरियाँ यूज़ में कम आई हैं, ये पड़ी पड़ी ज़्यादा ख़राब हुई हैं। तो इसके नेगेटिव वाले जो है हम यही वाले ग्रुप यूज़ करेंगे, पॉजिटिव वाले न्यू में बनाएंगे। ये देखिए, ये हम सेल बाहर निकाल रहे हैं। ये 11 प्लेट की है, ये साइडों में पैकिंग भी लगी हुई है, यही पैकिंग हम दोबारा से इसमें लगाएंगे। ये हमने सेल निकाल लिए। इसी तरह से अब हम दूसरी बैटरी को भी खोल लेंगे। ये देखिए, ये हमने दूसरी बैटरी भी इसी तरह से खोल दी, इसके सेल भी बाहर निकाल रहे हैं हम। ये हमने इसके सेल भी सारे बाहर निकाल लिए, 6 सेल हैं, क्योंकि ये 12 वोल्ट की बैटरी है। अब बैटरी कोई भी ले लें वो 12 वोल्ट की होती है। पहले बैटरी आती थी 6 वोल्ट की, वो 6 वोल्ट वाला तो अब काम ही ख़त्म हो गया। वो बेडफोर्ड रॉकेट में आई थी 6 वोल्ट की, बाकी सब गाड़ियों में जो है 12 वोल्ट की आई थी। और रूसी ट्रैक्टर के कुछ मॉडल आए थे जिनमें जो है 6 वोल्ट की लगती थी, अब उनमें भी 12 वोल्ट लगा रहे हैं, उनमें भी स्टैंड वही लगा दिए हैं कि 12 वोल्ट की एक ही बैटरी लगाई जाएगी। ये हमने इसके सेल के जो पॉजिटिव वाली साइड है वो काट दी है, उसका लेड अलहदा कर दिया है, क्योंकि ये नेगेटिव वाले जो हैं ग्रुप हैं वैसे तो हम काट देते हैं, इसमें से निकाल लेते हैं
ताकि ये हम बाद में दोबारा न्यू बनाएंगे। लेकिन ये हमारे बिल्कुल ठीक हैं। ये देखिए, ये नेगेटिव वाले ग्रुप भी ठीक हैं, इनकी प्लेटें भी ठीक हैं नेगेटिव वाली, तो इनको हम ऐसे ही निकाल लेंगे। ये अब हम निकाल रहे हैं। ये देखें, ये हमने एक सेल अलहदा कर दिया। अब हम ये दूसरे वाले सेल को भी अलहदा कर रहे हैं। पॉजिटिव वाली प्लेट बाहर निकाल के रख रहे हैं। नेगेटिव वाली जो है वो हमने ग्रुप काटे नहीं है, इसी तरह से है, वो ग्रुप बने हुए हैं। तो इसी तरह से हम इनको दोबारा यूज़ कर लेंगे। ये हमने दूसरा भी साफ़ कर लिया। ये हमने सारे साफ़ कर लिए इसी तरह से। 2 बैटरियों के हैं, ये 12 ग्रुप हैं, ये सब के सब साफ़ हो चुके हैं। अब हम इनको धूप में खुश्क करेंगे, क्योंकि इनके ऊपर एसिड लगा हुआ है। अगर एसिड लगा हुआ आप ऐसे ही जो है इसको फिट करेंगे दोबारा से, फिर ये जो है सेपरेटर न्यू में डालेंगे, उसमें नमी आ जाएगी, वो लेवल नहीं किया जाएगा, वो ख़राब हो जाएगा सेपरेटर। इसलिए इनको धूप में खुश्क किया जाता है। ये हम धूप में इनको खुश्क कर रहे हैं। ये पॉजिटिव वाली प्लेट जो हमने न्यू में मंगवाई है, इसमें भी एसिड लगा हुआ है, क्योंकि ये पॉजिटिव की प्लेट इस्तेमाल करने से पहले जब बनाई जाती है न्यू में, ये इसमें खुश्क किया जाता है धूप में, फिर इनको जो है हम एसिड में डिप करते हैं। अगर आप डिप नहीं करेंगे, ऐसे ही लगाएंगे, इसमें कोई प्रॉब्लम आ गई तो वो फिर बैटरी खोलनी पड़ेगी। इसलिए इसको पहले एसिड में डिप करके चेक कर लेते हैं इनमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। ये हमने धूप में लगाई हुई है खुश्क होने के लिए। अब हम इनके बॉक्स जो है वो साफ़ कर लेंगे, वॉश कर लेंगे। ये हम इसका बॉक्स जो है वॉश कर रहे हैं, क्योंकि इसी में हम दोबारा बनाएंगे। कस्टमर की हमारे पास ये फरमाइश थी कि हमारे बॉक्स जो है वही यूज़ करें, हमारे बॉक्स साफ़ है, बिल्कुल ठीक है, इसी में आप हमें दोबारा से रिपेयर कर दें। ये देखिए, ये हम पानी और सर्फ़ की मदद से इसको धुलाई कर रहे हैं, साफ़ कर रहे हैं। ये देखें, ये चारों साइडों से हमने वॉश कर लिया, अंदर से वॉश कर लिया, नीचे की तरफ से भी इसको वॉश कर लेंगे। अब साफ़ पानी की मदद से इसको साफ़ कर लेंगे। ये बिल्कुल साफ़ हो चुका है। अब हम इसका ऊपर वाला टॉप कवर है, ये भी वॉश कर लेंगे। इसमें भी हम पानी और सर्फ़ की मदद से इसको साफ़ कर लेंगे, क्योंकि ये ओल्ड बैटरी को खोला गया है, इसमें एसिड लगा हुआ है। अगर आप इसको वॉश नहीं करेंगे, साफ़ नहीं करेंगे, एसिड वैसे तो खुश्क हो जाएगा, लेकिन जब आप जोड़ लगाएंगे तो जोड़ में प्रॉब्लम करेगा एसिड जो है। जब हम गर्म काविया लगाएंगे तो वहाँ से ब्लैक हो जाएगा ये, फिर जोड़ नहीं सही लगेगा, मज़बूत नहीं लगेगा। ये देखें, ये हमने इसी तरह से दोनों बॉक्सों को वॉश कर लेना है। ये हमने वॉश कर लिए दोनों बॉक्स। अब हम इसके अंदर वाली लिंकें निकाल रहे हैं जो इसके अंदर यूज़ होती हैं। जैसे पहले टांके लगे हुए थे, हमने उनको छेनी की और हथौड़े की मदद से काट दिया, खोल दिया है। अब इसी तरह से ये न्यू में लिंकें जो लगेंगी, पॉजिटिव वाली लिंकें हम न्यू में बनाएंगे, नेगेटिव वाली लिंकें जो है वो हमने ग्रुप ही निकाल ली उसमें से, क्योंकि हम सिर्फ पॉजिटिव वाले ग्रुप है वो बनाएंगे, नेगेटिव वाले नहीं बनाएंगे हम। ये देखें, ये 12 ग्रुप बनेंगे इसमें पॉजिटिव वाले। इसमें 10 अदद लिंकें लगेंगी, सॉरी 8 अदद लिंकें लगेंगी और 4 अदद किलियाँ आएंगी इसमें। जैसे कि 2 नेगेटिव की 2 पॉजिटिव की किलियाँ हैं, इसी तरह से ये हमने इसकी बना ली हैं। अब हम इसकी किलियाँ भी बनाएंगे। ये देखें, ये लिंकें बन चुकी हैं। ये हमने किलियाँ लिंकें मुकम्मल कर ली हैं। अब हम इसके जो है ग्रुप निकालेंगे पॉजिटिव वाली प्लेट के जो है। ये देखें, ये साथ ही लड़का मेरा जो है प्लेटों को साफ़ कर रहा है ये रेती की मदद से। जैसे मैंने आपको पहले भी बताया कि आप जब भी प्लेट यूज़ करेंगे, इसमें कचरा होता है, नमिया कचरा वगैरह लगा हुआ होता है। जब हम इसको प्लेटों को डाई में लगा के इसको ग्रुप की शक्ल में इख्तियार करेंगे, लेकिन वो कचरा साफ़ करना पड़ेगा। फिर जो है एक्स्ट्रा लेड हम ऊपर लगाएंगे, वो फिर पकड़ाई करेगा, फिर ये ग्रुप बनेगा। अगर आप कचरे को साफ़ नहीं करेंगे, ऐसे ही टांका लगाएंगे तो वो टांका नहीं लगेगा। जैसे आपने सिंगल सिंगल प्लेट लगाई है, इसी तरह से वो सिंगल ही रहेगी, एक दूसरे को पकड़ाई नहीं करेगी वो। तो ये देखिए, हमने इसमें लगा दी हैं प्लेटें। अब हम इसमें जो है कार्बन बुश लगाएंगे ताकि एक्स्ट्रा लेड जो है वो बाहर ना निकले। हम इसको ग्रुप की शक्ल में जो है ना कार्बन लगा देंगे। ये देखिए, अब हम कार्बन लगा रहे हैं इसमें, फिर हम इसमें लिंकें भी लगाएंगे। अब हम इसमें लिंकें लगा रहे हैं। अच्छा, ये लिंकें इसमें लेफ़्ट राइट होता है। ये देखें, ये मैंने
3 अदर जो ग्रुप बनाए हैं, इसकी जो है हमने लिंकों का मुंह जो है वो लेफ़्ट हैंड पे रखा हुआ है और 2 अदद का जो है वो राइट हैंड पे रखा हुआ है, क्योंकि इसमें जमा नफ़ी का क्रॉस डलता है। जैसे हम इसको फिट करेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि इसमें जो है जमा नफ़ी का क्रॉस डलता है, इसलिए इसमें जो है कुछ लिंकें लेफ़्ट पे आएंगी, कुछ राइट पे आएंगी। ज़्यादातर यही है कि लेफ़्ट में 3 अदद आएंगी और राइट में 2 अदद आएंगी। इसी तरह से आप नेगेटिव वाले जब बनाएंगे उसमें चेंज हो जाएगा कि आपकी जो है राइट वाली साइड में 3 अदद बनेंगी और लेफ़्ट वाली साइड में 2 अदद बनेंगी। ये 5 बन गए। ये छठा सेल जो बनेगा, इसका ग्रुप बनेगा, वो किली वाला बनेगा, जहाँ से पॉजिटिव और नेगेटिव बैटरी को चार्ज करते हैं और डिस्चार्ज करते हैं, तो वो किली वाला बनेगा। ये देखें, ये हमने एक बैटरी के तैयार कर दी है। पानी की मदद से इनको ठंडा करेंगे। ये हम डाई से बाहर निकाल रहे हैं। ये देखें, ये हमने एक एक प्लेट लगाई थी, अब ये जो है मुकम्मल सेल बन चुके हैं, ग्रुप बन चुके हैं। इसी तरह से दूसरी बैटरी के भी हम बनाएंगे। ये हम बाहर निकाल रहे हैं डाई से। ये देखें, अब हम दोबारा से इसमें प्लेटें लगाएंगे। अच्छा, ये 11 प्लेट की हैं, 2 अदद बैटरियाँ हैं। इसमें जो पॉजिटिव वाली प्लेटें आएंगी आपकी वो 5 अदद आएंगी और नेगेटिव वाली 6 अदद आएंगी। तो जैसे कि 5 और 6 11 बनेंगे, और जब हम सेल की फ़िटिंग करेंगे उसमें जो है नेगेटिव वाली प्लेट एक अदद बाहर आएगी। दोनों तरफ जो है एक एक प्लेट बाहर आएगी, क्योंकि पॉजिटिव वाली 5 है, नेगेटिव वाली 6 अदद है। तो नेगेटिव पॉजिटिव इस तरह से जो है ना, इनको आपस में मिक्स करेंगे हम। ये अब हम दूसरी बैटरी के भी बना रहे हैं। ये हम कार्बन बुश सेट कर लेंगे इसमें, जैसे हमने पहले लगाए थे कार्बन बुश, उसी तरह से ये वाले भी लगा लेंगे। ये अब हम फिर लिंकें लगा रहे हैं। लेफ़्ट हैंड पे हम जो लिंकें लगाएंगे वो 3 अदद आएंगी, राइट हैंड पे 2 अदद आएंगी। ये देखें, ये हमने कार्बन लगा दिए, इनको सेटिंग कर दिया। अब हम फिर ऊपर से एक्स्ट्रा लेड की मदद से इनको जो है टांगे लगाएंगे, जोड़ के इसको ग्रुप की शक्ल में इख्तियार करेंगे। ये हमने एक ग्रुप बना लिया। अब हम ये दूसरे वाला बना रहे हैं। इसी तरह से ये तीसरे वाले ग्रुप को भी हम बनाएंगे। ये देखें, ये 3 ग्रुप बन चुके हैं। अब हम ये चौथे वाला बना रहे हैं। ये जैसे मैं आपको पहले भी बताया कि इसके 3 अदद लिंकों का जो साइड बनेगी वो लेफ़्ट हैंड बनेगी, 2 अदद की राइट हैंड बनेगी। तो हम उसी तरह से बना रहे हैं। ये देखें, ये हमने इस बैटरी के दूसरी बैटरी के भी बना दिए। ये अब हम बाहर निकाल रहे हैं डाई से। ये देखें, ये ग्रुप बन चुके हैं। सिंगल प्लेट लगाई थी, गैस बत्ती की मदद से एक्स्ट्रा लेड लगाया, तो इसको हमने आपस में जोड़ दिया, टांके लगा दिए हैं। ये ग्रुप बन चुका है। ये देखें, ये दोनों बैटरियों के ग्रुप बन चुके हैं। अब हम ये 2 किली वाले बनाएंगे, इसमें 2 अदद। ये भी 5 अदद लगेंगी। ये देखें, ये अब हम 2 अदद बना रहे हैं इसमें। इनके भी कार्बन सेट कर लेंगे। ये देखें, हमने कार्बन सेट कर लिए। अब ये हम के लिए लगा रहे हैं। जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि नेगेटिव और पॉजिटिव, एक तरफ नेगेटिव है एक तरफ पॉजिटिव है, यहीं से बैटरी चार्ज और डिस्चार्ज होगी। अब यूपीएस में लगाएं, गाड़ी में लगाएं, किसी भी चीज़ में आप इस्तेमाल करेंगे तो ये 2 सेल जो है किली वाले होते हैं। इसी से जो है बैटरी चार्ज और डिस्चार्ज होती है। यही बाहर निकलते हैं बैटरी के टॉप कवर के ऊपर, जहाँ पर हम टर्मिनल लगाते हैं। ये देखें, ये भी हमने बना दिए। ये भी हम डाई से बाहर निकाल लेंगे। ये हमारे 2 बैटरियों के पॉजिटिव वाले ग्रुप जो है ना, ये कंप्लीट हो चुके हैं। अब ये देखें, ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये हमारे पॉजिटिव वाले ग्रुप जो हैं कंप्लीट हो चुके हैं।
ये देखिए अब हम इसमें बैटरी में फ़िटिंग करेंगे। जैसे मैंने पहले भी बताया, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव प्लेट, इसी तरह से अब पॉजिटिव वाली प्लेट को हम सेपरेटर की मदद से कवर करेंगे। अगर ये शॉर्ट होती रही तो बैटरी करंट नहीं पकड़ेगी। ये देखें, ये हम एक प्लेट को 2 अदद सेपरेटर लगते हैं, ये हम लगा रहे हैं। ये देखिए हमने सेपरेटर लगाया, रेती की मदद से इनको लेवल में किया, सीधे किया। ये पैकिंग जैसे मैंने खोलते वक्त आपको बताया था कि यही पैकिंग दोबारा लगेगी, एक एक दोनों तरफ पे लगती है ये पैकिंग, क्योंकि ये बॉक्स बड़ा है। इसी में आप 11 प्लेट भी बना लें, इसी में 13 प्लेट भी बना लें। इसमें जब हम 13 प्लेट की बनाएंगे तो फिर इसमें पैकिंग नहीं लगेगी। ये हम 11 प्लेट वाली बना रहे हैं तो इसमें पैकिंग लग रही है इस वजह से। ये देखें, एक राइट पे एक लेफ़्ट पे दोनों तरफ पैकिंग लगी हुई है। ये हमने 2 सेल फिट कर दिए। इसी तरह से हम मुकम्मल बैटरी को फिट करेंगे, आपसे शेयर करेंगे। ये देखिए अब हम तीसरा सेल फिट कर रहे हैं। सेपरेटर सब में एक ही तरीका है, यही डलेगा। एक प्लेट को 2 अदद सेपरेटर लगेंगे, एक लेफ़्ट में एक राइट में, दोनों तरफ से इसको कवर किया जाएगा। ये देखिए अब हम पैकिंग भी इसी तरह से लगा रहे हैं दोनों तरफ में। अगर आप पैकिंग एक तरफ ज़्यादा लगा देंगे, एक तरफ कम लगाएंगे, तो वो सेल सीधा नहीं आएगा, फिर आप टांका नहीं लगा सकेंगे अंदर से, तो वो सेल जो है घूम जाएगा, फिर टांका लगाने में आपको प्रॉब्लम करेगी। जिस तरह कंपनी ने फ़िटिंग की हुई है उसी तरह से हम भी इसकी फ़िटिंग करेंगे। ये देखिए सेम इसी तरह से कंपनी ने भी इसमें सेपरेटर लगाया हुआ है, पैकिंग लगाई है, उसी तरीके से हम कर रहे हैं। ये देखिए ये अब हम पैकिंग लगा रहे हैं। ये देखिए हमने 4 सेल फिट कर दिए, ये 5वां सेल है हम फिट कर रहे हैं। सबका तरीका सेम है, लेकिन इसमें यह है कि जब आप बॉक्स में फ़िट करेंगे सेल को तो उसमें आपने तवज्जो देनी है, देखना है कि इसमें जो है नेगेटिव और पॉजिटिव का आपस में क्रॉस डलता है। अगर एक तरफ पॉजिटिव हो गए सब, एक तरफ नेगेटिव हो गए, तो बैटरी मज़ा नहीं करेगी, क्योंकि जब आप उल्टा सीधा फिट करेंगे तो नेगेटिव वाली प्लेट जब चार्ज होगी तो वो पॉजिटिव बन जाएगी, पॉजिटिव वाली प्लेट नेगेटिव बन जाएगी, ये फिर प्रॉब्लम करेगी। इसलिए जब आप ये देखें बॉक्स में फ़िट करते हैं तो यहाँ पर तवज्जो दिया करें कि ये जो है नेगेटिव और पॉजिटिव का क्रॉस डले। ये हम फिट करके मैं आपको मज़ीद इसके बारे में बताता हूँ, दिखाता भी हूँ मैं आपको। ये देखिए ये अब हम आखिरी सेल फिट कर रहे हैं। ये हमने एक बैटरी कंप्लीट कर दी है, ये हमारा छठा सेल भी बन चुका है। ये देखिए ये अब हमने इसमें फ़िट कर दी है। ये देखें ये हमारी बैटरी मुकम्मल हो चुकी है। ये देखें इसी तरह से हम दोनों बैटरियों को फ़िट कर लेंगे। ये देखें ये हमने दोनों बैटरियाँ फ़िट कर ली हैं, मैं आपको दिखा रहा हूँ। जो पहली किल्ली बाहर आ रही है ये पॉजिटिव वाली है, पॉजिटिव नेगेटिव का आपस में क्रॉस डाल रहा है। ये देखें इसी तरह से आप जब क्रॉस डाल के बनाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली जो है ना अंदर बाहर जो निकलेगा, एक तरफ पॉजिटिव आ जाएगा, एक तरफ नेगेटिव आ जाएगा। ये देखिए ये अब हम इसके अंदर वाले टांके लगा रहे हैं। जो बैटरी को खोलते वक्त शुरू में मैंने आपको दिखाया था ना कि हम हथौड़ी और छेने की मदद से इसको खोल रहे हैं, इसके टांके जो हैं तोड़ रहे थे, क्योंकि हमने सेल बाहर निकालना था, उनको काट दिया था हमने। अब हम वही टांके दोबारा से लगाएंगे, क्योंकि ये अंदर से बैटरी के टांके लगेंगे, आपस में क्रॉस होगी तो ये 12 वोल्ट बनेंगे। एक सेल जो है 2 वोल्ट का होता है, तो इनको नेगेटिव और पॉजिटिव का क्रॉस डलता है आपस में। वायर की तरफ जब आप चेक करेंगे फिर बैटरी को, नेगेटिव वाली तरफ पे नेगेटिव आएगा, पॉजिटिव वाली तरफ पे पॉजिटिव आएगा। इनकी क्रॉसिंग जो है अंदर से एसिड करवाएगा। एसिड जो है इसको करंट को जो है ना पॉजिटिव की जगह पॉजिटिव पे रखेगा, नेगेटिव की जगह नेगेटिव पे रखेगा। तो ये इसी तरह से किया जाता है। ये देखें ये हमने टांके लगा दिए हैं। अब हम पानी की मदद से इनको ठंडा करेंगे। अब जो कार्बन लगाए थे ताकि एक्स्ट्रा लेड जो है वह इधर उधर ना जाए, टांका अच्छे से लग जाए, मज़बूत लग जाए, वो हम हटा लेंगे। ये अब हम इसको घुमाएंगे। ये अब हम दूसरी तरफ से भी इसमें टांके लगा रहे हैं। ये देखें ये अब इसमें हम फिर से कार्बन लगाएंगे ताकि टांका लगाते वक्त जो है लेड इधर उधर ना जाए। जिस जगह पे हमें ज़रूरत है हमने टांका लगाना है उसी जगह पर रुका रहे। ये देखिए ये अब हम इसमें टांके लगाने लगे हैं दूसरी तरफ से भी। ये देखिए ये अब हम दूसरी तरफ से भी इसमें टांके लगा रहे हैं।
ये हमने इसको दोनों तरफ से टांके लगा दिए, इसको कंप्लीट कर दिया। अच्छा, इसमें हमें दोनों तरफ से टांके इसलिए लगाने पड़े हैं कि हमने इसमें जो है नेगेटिव वाली प्लेट जो है वो यूज़ में ही ग्रुप इस्तेमाल किए हैं। हमने नेगेटिव के ग्रुप न्यू में नहीं बनाए थे इसके, क्योंकि वो बिल्कुल ठीक थे, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं नज़र आ रही थी हमें, तो हमने इसलिए उन्हीं को यूज़ कर लिया, हमने न्यू में नहीं बनाए। अब हम इसका टॉप कवर लगाएंगे। ये देखें, जो नेगेटिव वाली किल्ली है वो नीचे है, पॉजिटिव वाली ज़्यादा ऊपर है, इसलिए हम इसकी पॉजिटिव वाली किल्ली जो है इसको गैस बत्ती की मदद से काट देंगे, छोटा कर देंगे, ताकि हमें टांका लगाने में प्रॉब्लम ना करे। ये देखें। अच्छा, इसके जैसे मैंने पहले भी आपको बताया कि इसके टापे में बुश लगे हुए होते हैं। ये देखें, इसके टापे में भी बुश लगे हुए हैं, ये भी लेड के बुश होते हैं। तो जब आप इसमें जो है टांका लगाएंगे, इसमें असल मकसद यही है टांका लगाने का है कि हमारे जो है ना ये बुश के साथ टांका लगे, हमारी जो किल्ली और बुश जो है एक साथ हो जाए, ये मज़बूत भी होगा और यहाँ से फिर जो है एसिड भी लीक नहीं करेगा, बाहर नहीं निकलेगा। ये देखें, ये हम किल्ली और इसके टापे के बुश को आपस में जो है टांका लगा रहे हैं। ये हमने एक तरफ लगा दिया, ये दूसरी तरफ लगा रहे हैं। ये हमने इसके ऊपर जो डाई रखी हुई है ये वज़न दिया है इसके ऊपर, ताकि टांका लगाते वक्त जो है टॉप कवर ऊपर ना उठ जाए। अगर ये ऊपर उठेगा तो फिर हम जब इसका जोड़ लगाएंगे तो जोड़ में ये हमें प्रॉब्लम करेगा, मसला करेगा, फिर जोड़ नहीं अच्छे से लग पाएगा हमसे। ये हमने टांके लगा दिए। अब हम इसके ऊपर वाले पोल बना रहे हैं, जहाँ पर टर्मिनल लगाए जाएंगे, बैटरी को चार्ज और डिस्चार्ज किया जाएगा। जब बैटरी को यूज़ करना है तो इसी जगह से बैटरी को जो है टर्मिनल लगाएंगे, यूज़ करेंगे, यूपीएस पे लगाएं, गाड़ी में लगाएं, और बैटरी यहीं से चार्ज होगी, यहीं से डिस्चार्ज होगी। ये देखें, ये एक हमने बना दिया, अब दूसरे वाला भी हम बना रहे हैं। ये दोनों बना दिए। अब हम इनको पानी की मदद से ठंडा कर लेंगे। ये हम डाई बाहर निकाल लेंगे जो हमने इसके फर में लगाए हुए हैं। ये देखें, ये हमने बाहर निकाल लिए। ये हमारी जो है एक बैटरी जो है कंप्लीट हो चुकी। ये अब हम इसको जोड़ लगाने लगे हैं। इसको जोड़ लगा के ये देखें, ये जैसे मैंने पहले भी बैटरी रिपेयर की है, आपको बताया था कि गर्म काविये की मदद से हम इसको जोड़ लगा रहे हैं। ये ब्लैक कलर का है, 100 एम्पेयर की है, ये 11 प्लेट की है। गर्म काविये की मदद से हमने इसके टॉप कवर और बॉक्स को जो है गर्म किया, इसको पिघला के आपस में जोड़ा है। अब हम ऊपर से एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगाएंगे। ये जिस कलर का इसका टॉप कवर है उसी कलर का आप इसमें एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगाएं, ताकि ये देखने में भी खूबसूरत लगे और जोड़ भी मज़बूत हो जाए। अगर आप इसको गौर से तवज्जो से देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये बैटरी रिपेयर हुई है। अगर आप इसमें जो एक्स्ट्रा प्लास्टिक है वो कलर चेंज करके लगाएंगे तो वो फिर बुरा भी लगेगा, देखने में भी अच्छा नहीं लगेगा, और देखने वाला भी बताएगा कि ये अच्छी नहीं बनी हुई या खूबसूरत नहीं लग रही है, और दूर से ही पता चल जाएगा कि ये बैटरी रिपेयर की हुई है। तो आप कोशिश किया करेंगे जो कलर का इसका है ना टॉप कवर, उसी कलर में आप जो है इसमें एक्स्ट्रा प्लास्टिक भी लगाया करें। ये देखें, मेरा ब्लैक कलर का है तो मैंने इसमें ब्लैक कलर का ये एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगाया। अब काविये की मदद से इसको गर्म कर रहा हूँ, लेवल कर रहा हूँ। ये देखें, ये हमने काविये की मदद से इसको गर्म किया, लेवल किया। अब हम इसके ऊपर गीला कपड़ा लगाएंगे और लकड़ी की मदद से इसको प्रेस कर देंगे। प्रेस करने में ये है कि एक तो ये जोड़ मज़बूत भी होगा, दूसरा कपड़ा इसके साथ गीला है, प्रेस होगा तो ये जल्दी से खुश्क भी हो जाएगा। ये एक साइड में हमने जोड़ लगा दिया। अब हम इसी तरह से दूसरी साइड में भी जोड़ लगाएंगे। अच्छा, बैटरी कोई भी आप रिपेयर करें उसमें पहले बड़े वाली साइडों को जोड़ लगाया जाता है, फिर छोटी साइडों को। अगर आप पहले छोटी साइडों को जोड़ लगाएंगे बाद में बड़ी साइडों को, तो फिर ये टॉप कवर जो है अच्छे से बैठेगा नहीं, खला आ जाएगा इसमें, कहीं से ऊपर उठा हुआ होगा, कहीं से नीचे बैठा हुआ होगा। तो इसलिए आप जब भी बैटरी बनाएं, जोड़ लगाएं तो पहले जो बड़ी साइड आती है उसी में आप जोड़ लगाएं, उसको लेवल में करें, फिर छोटी साइड में आप जो है इजीली कर सकेंगे। ये देखें, ये अब हमने दूसरी साइड में भी इसी तरह से पहले झरी लगाई, टापे और बॉक्स को आपस में गर्म करके जोड़ लगाया, मज़बूत किया, फिर एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगाया, काविये की मदद से उसको लेवल किया, खूबसूरत किया, गीला कपड़ा लगा के इसको प्रेस कर रहे हैं। ये देखें, ये खुश्क हो चुका है। अब हमने इसमें कपड़ा हटा दिया। अब हम इसकी छोटी साइडों को जोड़ लगाएंगे। ये देखें, जब आपने बड़ी साइडों को जोड़ लगाया, छोटे वाली साइडें ऑटोमेटिक जो है ना वो नीचे बैठ गई हैं बिल्कुल खूबसूरती के साथ। इसमें हमें कोई प्रेस करना भी नहीं पड़ा, जैसा कि मैंने उसमें प्रेस किया है सरिये की मदद से, जो हमने इसके डाई बनाई हुई है उससे प्रेस किया ताकि ये नीचे बैठ जाए, फिर हम जोड़ लगाएं।
तो जब आप बड़ी साइड को इस तरह से जोड़ लगा लेंगे, छोटी साइड पे आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, ये बिल्कुल इजीली बैठ जाएगा। फिर आप खूबसूरती से जोड़ लगाएंगे इसमें। ये देखें, हमने इसमें कोई डाई वगैरह नहीं लगाई, कोई वज़न नहीं दिया इसके ऊपर, क्योंकि ये बड़ी साइडें जुड़ चुकी थी तो छोटी साइड जो है आराम से बैठ चुकी थी नीचे। ये हमने एक साइड जोड़ दी है छोटे वाली। अब हम इसी तरह से ये दूसरी साइड को भी जोड़ देंगे। ये हम फिर से इसमें एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगाएंगे गर्म करके। ये देखें, ये हमने एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगा दिया इसमें गर्म करके। अब हम इसको फिर गर्म काविये की मदद से जो है लेवल करेंगे, ताकि ये जोड़ मज़बूत भी हो जाए, खूबसूरत भी लगे। ये लेवल भी हो जाएगा, प्लास्टिक गर्म होने की वजह से जोड़ भी मज़बूत हो जाएगा। और अब हम ये गीला कपड़ा लगाएंगे, लगा के इसको प्रेस करेंगे ताकि जोड़ जल्दी से खुश्क भी हो जाए और मज़बूत भी हो जाए। ये देखें, एक बैटरी को हमने जोड़ लगा दिया। इसी तरह अब हम दूसरी बैटरी को जोड़ लगाएंगे। इसमें भी हम यही चीज़ कर रहे हैं। ये देखें, हम पहले टॉप कवर को जो है गर्म कर रहे हैं, गर्म करके फिर अब सीधा काविया लगाएंगे, ताकि ये टॉप कवर जो हमने गर्म किया है ये बॉक्स के साथ बैठ जाए, जोड़ लग जाए अच्छे से। फिर हम ऊपर से एक्स्ट्रा प्लास्टिक गर्म करके इसमें लगाएंगे। ये देखें, ये हम एक्स्ट्रा प्लास्टिक गर्म करके इसमें फिर से लगा रहे हैं। ये हमने एक्स्ट्रा प्लास्टिक लगा दिया, फिलिंग कर दी। अब हम फिर से गर्म काविये की मदद से इसको प्रेस कर रहे हैं, ताकि ये गर्म हो के जोड़ भी मज़बूत कर दे और देखने में भी खूबसूरत लगे। ये देखें, अब हम फिर से इसमें गीला कपड़ा लगाएंगे और लकड़ी की मदद से प्रेस करेंगे। ये देखें, इसी तरह से हमने इस बैटरी को भी मुकम्मल कर लिया, दोनों बैटरियों को जोड़ लगा लिया। अब हम इसमें एसिड डाल रहे हैं। अच्छा, एसिड जो कंपनी की बैटरी है ना, उसमें यह है कि उसकी पॉजिटिव या नेगेटिव की प्लेटों को कंपनी चार्ज करके फिर बैटरी जो है फिट करती है। उसमें जो है 1250 ग्रेविटी का एसिड डलता है। ये हमारी रिपेयरेबल बैटरी है, इसकी प्लेटें चार्ज की हुई नहीं होती है, इसलिए इसमें जो है 1100 ग्रेविटी का जो है ना एसिड डलता है। ये हम इसमें एसिड डालेंगे, फिर इसको हम 12 घंटे के लिए चार्जिंग लगाएंगे। ये देखें, ये हमने इसको चार्जिंग पे लगा दिया है, ये चार्ज हो रही हैं। ये अब ओवरनाइट पूरी रात चार्जिंग में लगी रहेंगी 12 घंटे के लिए। ये देखें,